एक दिन एक तेज चलती ट्रेन में अचानक आग लग गई। सब पैसेंजर्स घबरा कर चिल्लाने लगे। तभी धड़ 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 एक आयरन मैन सूट पहना हुआ मंकी हवा को चीरते हुए आया। सब बोले, आयरन मंकी आ गया। मंकी ने सीन देखा, मुस्कुराया और अपने मुंह से सुपर हाई प्रेशर पानी निकाला। फूश! पूरा कोच 1 सेकंड में रेनफॉल मशीन बन गया। आग बुझ गई, सब सेफ हो गए। सबने चीयर किया, जय आयरन मंकी, हमारा रियल सुपर हीरो। मंकी ने स्टाइल में गॉगल्स पहने, थम अप दिया और स्काई में जूम होकर उड़ गया।